हेलो फ्रेंड्स, मैं डीकेश कुमार श्रीवास्तव। हमारे यूट्यूब चैनल दवाई की जानकारी में आपका स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आज मैं बात करता हूं 1 साल से 5 साल की उम्र के बच्चे की बुखार की दवाई के बारे में। दोस्तों, अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, लगे हाथ बेल आइकन को दबा लें ताकि आपको नए नए अपडेट्स मिलते रहें। दोस्तों, ये माइसेफ ओ प्लस ड्राई सिरप है और दूसरा है फ्लेक्सन सिरप। दोस्तों, माइसेफ ओ प्लस ड्राई सिरप और फ्लेक्सन सिरप, ये दोनों में से 5-5 ml सुबह और 5 ml शाम, 2 टाइम देने से 2 या 4 दिन से भी अगर बुखार है तो जल्द से जल्द ठीक करेगा। दोस्तों, बुखार में रामबाण इलाज है ये। दोस्तों, फ्लेक्सन और माइसेफ बुखार का बहुत अच्छी दवाई है, जल्द से जल्द ठीक करने में सहायक है। सर्दी, खांसी, बुखार, जुखाम, देह हाथ में दर्द भी करता है दोस्तों, तो इसके लिए बहुत अच्छा है। दोस्तों, बच्चा को बुखार आने से नॉर्मल हो जाता है, कमज़ोरी होता है। तो दोस्तों, बच्चे के उम्र के हिसाब से, जिस बच्चे का उम्र 1 साल से 5 साल है उसको 5 ml दोनों में से पिलाना है, 5 ml के डोज के हिसाब से सुबह शाम, तो उसका बुखार जल्द से जल्द ठीक होगा। दोस्तों, बच्चे की कमज़ोरी भी बुखार से होता है, तो इसके साथ में आप टॉनिक दे सकते हैं जिससे वीकनेस इसका ख़त्म होगा। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए थैंक यू। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।